सो फाइनली हमको मिल चुका है काफल। कैसे दिया आंटी काफल? 20 रुपए गिलास। 2 गिलास दे दो काफल। इस बार काफल इतने कम क्यों रखे हैं यहाँ पर? ओले गिरगिट जंगल में जो आग लग रखी है उससे भी फर्क पड़ा है। तो पिछली बार से महंगे अभी हो गए थोड़े से ना। पहले भी यही रेट था 20 रुपए गिलास। ये देखिए एकदम सुंदर फल है ये। हाँ अलग अलग रखो, अलग अलग रख देना। हाँ नमक डाल देना थोड़ा सा। ये ऐसे ये लूण ले गए, ये पिसा हुआ लूण है ना गाँव का। चलो कोई नहीं, जितना है उससे खा लेंगे।